हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। साथियों, आज मैं रेलवे के विभिन्न एग्ज़ामों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूं, चाहे वो रेलवे का एग्ज़ाम एएलपी हो या फिर ग्रुप डी हो या फिर आरपीएफ हो। तीनों एग्ज़ाम्स के लिए 30 क्वेश्चन हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको इनको तैयार कर लेना है। तो इसमें पहला ही क्वेश्चन देखते हैं। पहले क्वेश्चन देखने से पहले साथियों आपसे कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि चैनल से जुड़ी हुई नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो पहला क्वेश्चन हम देखते हैं, इसमें दिया गया है, इनमें से कौन बिहार में किसान आंदोलन के साथ जुड़े थे। बिहार में किसान आंदोलन के साथ इनमें से कौन जुड़े थे। राजेंद्र प्रसाद, सी आर दास, मोतीलाल नेहरू या भगत सिंह। तो राजेंद्र प्रसाद इज द आंसर। राजेंद्र प्रसाद बिहार के ही नेता थे जो बाद में भारत के प्रथम राष्ट्रपति चुने गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें पूछा गया निम्नलिखित में से किसने स्वदेशी स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व दिल्ली में किया था। जो स्वदेशी आंदोलन हुआ था उसका नेतृत्व दिल्ली में किया था, तो किया था सैयद हैदर राजा ने। सैयद हैदर राजा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पूछा गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, निम्न में से किस मुग़ल बादशाह ने दिल्ली की जामा मस्जिद, जो दिल्ली में जामा मस्जिद थी, उसका निर्माण करवाया। तो शाहजहाँ ने करवाया था। जामा मस्जिद दिल्ली में शाहजहाँ ने बनवाई थी और ताजमहल भी शाहजहाँ ने बनवाया था, दोनों ही। ठीक है साथियों, इनको आप तैयार कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें अगला क्वेश्चन तीसरा पूछा गया है, चाणक्य का एक अन्य नाम क्या था। जो चाणक्य थे उनका एक और नाम क्या था। कई एग्जाम्स में बार बार रिपीट होता है, पर्टिकुलरली रेलवे में तो बहुत बार पूछा गया है। प्राचीन भारत से क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें, तो आप तैयार कर लें। तो चाणक्य का एक अन्य नाम देखें तो विष्णुगुप्त था, विष्णुगुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, पूछा गया है, किस तिथि को रात और दिन बराबर होते हैं। साथियों, रात दिन किस तिथि को बराबर होते हैं। ज्योग्राफी से क्वेश्चन डाला गया है, तो 22 दिसंबर को दिन और रात बराबर होते हैं, दोनों दिन और रात बराबर 22 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना संबंधित है निम्न में से किससे। तो राजमार्गों के विकास से संबंधित है। अगला क्वेश्चन हम देखने चलते हैं, पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन संसद की लोक लेखा समिति की बैठकों में उपस्थित होता है। जो संसद की लोक लेखा समिति की बैठकें होती हैं उनमें कैग, भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक उपस्थित होता है, कि भारत का सरकारी अधिकारी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पूछा गया है, निम्नलिखित में से राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति करता है। तो राष्ट्रपति भारत के महान्यायवादी की भी नियुक्ति करता है, नियंत्रक महालेखा परीक्षक की नियुक्ति करता है जो कैग होता है, सीएजी, कंट्रोल एंड ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया, और एक राज्यपाल, राज्य का राज्यपाल होता है। सभी राज्य के जितने भी राज्यपाल हैं उनकी नियुक्ति भी राष्ट्रपति करता है। तो सारे ऑप्शन सही हैं, उपरोक्त सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन भारत को धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र के रूप में वर्णित करता है। धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र कौन बताता है इनमें से भारत को। वो है हमारे संविधान की प्रस्तावना। तो इसमें अगला क्वेश्चन हम देखने चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो पूछा गया है वो पूछा गया है, कौटिल्य प्रधानमंत्री थे। कौटिल्य इनमें से किसके प्रधानमंत्री थे। वो थे चंद्रगुप्त मौर्य के। चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री थे कौटिल्य। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, जो पूछा गया है, साइंस से क्वेश्चन पूछा गया है, साइंस से यानी सामान्य उससे, विज्ञान से। मानव क्षेत्र की कार्यप्रणाली निम्न में से किसके समरूप है। जो मानव का नेत्र है, जो आई है मानव की, उसकी कार्यप्रणाली किसके समरूप है। तो वो होती है कैमरा के। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ लेता है, कई लड़के टेलीस्कोप या पेरिस्कोप लगाते हैं, वो गलत है, कैमरा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, पूछा गया है, संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति कौन था। तो वो थे साथी जॉर्ज वाशिंगटन जी। जॉर्ज वाशिंगटन जी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें पूछा गया है, जो नालंदा विश्वविद्यालय था उसके प्रमुख बंगाली विद्वान का नाम क्या था। तो नालंदा विश्वविद्यालय था, उसके प्रमुख जो बंगाली विद्वान थे वो थे शीलभद्र जी, शीलभद्र। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, राष्ट्रीय संघर्ष के दौरान प्रसिद्ध समाचार पत्र केसरी, जो केसरी समाचार पत्र था उसके संपादक कौन थे। तो उसके संपादक थे बाल गंगाधर तिलक या फिर लोकमान्य तिलक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें पूछा गया है, किसने कहा था कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना जोर कितना बाजुए कातिल में। तो ये कहा था राम प्रसाद बिस्मिल ने, जो कि काकोरी कांड से संबंधित थे। कभी पूछा जाए कौन से कांड से, काकोरी कांड से, जो कि कब हुआ था 1925 में। पूछा जाता है एग्जाम्स में काकोरी कांड कब हुआ था, तो 1925 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पूछा गया है, भारत के संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे। जो भारत की संविधान सभा थी उसके अध्यक्ष कौन थे।
तो संविधान सभा के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी लंबी नदी है साथियों नील। ये नाइल नहीं है, नील है, मिसप्रिंट हो गया है, नील नदी। तो विश्व की सबसे लंबी नदी है। अगर बड़ी की बात करें तो वो है अमेजन। विश्व की सबसे बड़ी नदी है अमेजन। अमेजन ये दी है इसमें, अमेजन, अमेजन यांगसी नहीं, अमेजन। अमेजन सबसे बड़ी है। सी अमेजन सबसे बड़ी है, नील सबसे लंबी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पूछा गया है भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है इनमें से? तो भारत का अपने सूती कपड़ा उद्योग के कारण भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद को कहा जाता है, अहमदाबाद को। ठीक है साथियों, अहमदाबाद को। तो साथियों ये थे आपके 20 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, साथ ही कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं। अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि चैनल से जुड़ी हुई नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे सबसे पहले। फिर आएंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।